मैं डॉक्टर संजय कुमार मिश्रा फ्रॉम पटना। आज आप लोगों के सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आज बात करना चाहते हैं। स्टैमरिंग में पहले भी हम इसके बारे में बोले हैं और मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है। और तमाम पेशेंट को देखने के बाद मतलब करीब करीब 90% पेशेंट में हम ऐसा पाते हैं स्टैमरिंग में कि उसको कहीं ना कहीं उसको कफ बढ़ा रहता है। अक्सर पेशेंट हमारे पास फ़ोन करता है कि डॉक्टर साहब आप जो बोले हैं वो सही है, मेरा नाक से कफ हमेशा गिरते रहता है या छींक आते रहता है, ऐसा लगता है कि हमेशा जुकाम बढ़ा हुआ है, थोड़ा सा भी ये मौसम में परिवर्तन हुआ तो हमको सर्दी हो जाता है, थोड़ा सा भी ठंडा खाते हैं तो मेरा कफ बढ़ जाता है। तो ये सारा जो प्रॉब्लम, ये कॉम्प्लिकेशन जो दिखाई देता है, तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि कफ को मैनेज करना एक स्टैमरर के लिए बहुत जरूरी है। अगर कफ को आप नहीं मैनेज किए, आप कुछ भी प्रयास करते रहिए, आप लाख स्पीच थेरेपी करवाइए, धीरे धीरे बोलिए, जो भी आपको करना है कीजिए, लेकिन कफ को मैनेज आप जब तक नहीं कीजिएगा, कफ का प्रॉब्लम को सॉल्व आप जब तक आप नहीं कीजिएगा, तब तक आपका स्टैमरिंग नहीं जाएगा। इसलिए कि स्टैमरिंग जो है वो कफ और वात के कारण ही होता है। कफ और वात का ये कॉम्बिनेशन है। ये आयुर्वेदा में त्रिदोष का जो है यहाँ पर सिद्धांत है कि वात पित्त कफ के साम्य अवस्था में बॉडी एकदम स्वस्थ रहता है, और वात पित्त कफ में जब अभिक्षमता आता है, इम्बैलेंस आता है, तो बहुत सारा रोग उत्पन्न होता है। उसी में आयुर्वेद साइंस से कहता है कि कफ और वात का ये जो बैड कॉम्बिनेशन है, असंतुलन है, असमानता है, इसके चलते जो है स्टैमरिंग होता है। तो स्टैमरिंग में तमाम वर्षों का एक्सपीरियंस है मेरा, और इसमें हजारों पेशेंट को देखने के बाद हमें कह सकते हैं कि कफ को ठीक करना बहुत जरूरी है। जब तक कफ आपका निकलता रहेगा, बाद में थोड़ा स्टिमुलेटर, कफ को बढ़ाने वाला चीज खाने से आपका कफ बढ़ता रहेगा, छींक आते रहेगा, या ऐसा लगेगा कि हरदम सर्दी जुकाम बना हुआ है, तब तक आपका स्टैमरिंग नहीं ठीक होगा। आप खुद इसको परख के देखिए। अब तो बार तो हम तो कहते हैं, अपने सारा वीडियो में बोलते हैं कि मेरा बात को मानिए मत, मेरा बात को आप परखिए, उसको देखिए, अपने आप पर देखिए, इसलिए कि ये जो भी हम कहते हैं वो अपने आप पर देखा हुआ है, और टेक्स्ट बुक में जो लिखा हुआ है स्टैमरिंग के बारे में, और अपने आप पर भी हम लोग जो देखे हैं, दोनों जब कॉन्साइड होता है, तब हम उसी बात को कहते हैं कि ये चीज एकदम सही है। स्टैमरिंग एक बहुत ही एक कॉम्प्लेक्स बीमारी है। आप ठीक से देखिए तो इसको कहा जाता है कि आइसबर्ग के समान है। समुद्र में जो आइस वो तैरते रहता है, तो अब देखते हैं कि बहुत छोटा सा पार्ट उसका ऊपर में रहता है, और 2/3 पार्ट नीचे रहता है, 1/3 पार्ट उसका ऊपर में रहता है। तो स्टैमरिंग इतना कॉम्प्लेक्स है कि आपके मन में 2/3 प्रॉब्लम आपके मन के भीतर में है। स्टैमरिंग में जो दिखाई देता है वो 1/3 दिखाई देता है। बहुत सारा कॉम्प्लिकेशन स्टैमरिंग के भीतर में रहता है, फ्रस्ट्रेशन रहता है भीतर में, वर्षों का उसके अंदर एक दबा हुआ एक उसके भावना रहता है कि हम ये नहीं कर पाए, ये नहीं बोल पाए। इस तरीका से वहाँ प्रेजेंटेशन देना था, मेरा प्रेजेंटेशन वो डिस्टर्ब हो गया, स्कूल बर्बाद हो गया, कॉलेज मेरा डिस्टर्ब हो गया, यहाँ कोई गर्लफ्रेंड से नहीं बोलो। बहुत अजीब तरीका का दिमाग में कॉम्प्लेक्शन होता है स्टैमरर का। फियर बैठा रहता है, एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा दिमाग में रहता है, पाल्पिटेशन रहता है, वो नर्वसनेस रहता है। तमाम कॉम्प्लिकेशन को लेके स्टैमरर चलता है। एक बोझा, ऐसा लगता है कि एक बोझा, स्टैमरर का लाइफ ऐसा लगता है कि एक बोझा है, बोझा को ढो रहा है। तो कारण उसके पीछे क्या है? कारण है ये कफ और वात। ये बचपन से ही जब स्टैमरिंग होता है, चाहे बहुत सारा कारण है, या किसी भी कारण से हुआ हो, कारण पर बाद में बात करेंगे, लेकिन ये कफ और वात का कॉम्बिनेशन उसमें पक्का उसमें रहता है। उसके बाद ही उसको फियर हो गया, अब फियर के बाद उसको
एंजाइटी हो गया, फिर एंजाइटी से वन डिप्रेशन हो गया, पल्पिटेशन हो गया, नर्वसनेस हो गया, ये सारा कॉम्प्लिकेशन आ गया एंड देन स्टैमरर ट्रैप्ड इनटू द विशियस साइकिल। विशियस साइकिल मतलब कि उसको डर लगेगा, डर बढ़ेगा तो स्टैमरिंग बढ़ेगा, स्टैमरिंग बढ़ेगा तो फिर डर बढ़ेगा, तो ये एक विशियस साइकिल है। पल्पिटेशन बढ़ेगा तो फिर स्टैमरिंग बढ़ेगा, स्टैमरिंग बढ़ेगा तो फिर पल्पिटेशन बढ़ेगा, एक साइकिल है। तो ये पूरा मेरा जो ट्रीटमेंट का ये प्रोग्राम है, आप जो करते हैं इस विशियस साइकिल को तोड़ते हैं। तो जो जो मेरा जो मेडिसिन है स्टैमरिंग क्योर पाउडर हम जो बनाते हैं, और जो एक विशेष तरीके का प्राणायाम और मेडिटेशन हम जो बताते हैं, इससे क्या होता है कि विशियस साइकिल ही आपका टूट जाता है। ये जब विशियस साइकिल आपका टूटेगा, जैसे ही आपका पल्पिटेशन, नर्वसनेस, एक्साइटमेंट ठीक होगा, तो आवाज में जैसे, और साथ में ये इस दवाई से जब आपका कफ का लेवल कम होगा तो आपके आवाज में ड्रामेटिक चेंज आएगा। आपको बिना प्रैक्टिस का, आप देखिएगा कि आपको कोई प्रैक्टिस करने का कोई जरूरत नहीं है, कहीं आईना के सामने नहीं बोलना है, कहीं आपको कुछ नहीं करना है। थोड़ा सा जो भीतर में जो डर बना हुआ है, जो बहुत दिनों के से आदमी खुल के नहीं बोलता है, उसको हटाने के लिए हम कुछ देर के लिए कहते हैं कि सबके सामने कुछ देर रोज 10 से 20 मिनट आप धीरे धीरे बोलिए। तो अपने पेशेंट को हम यही कहते हैं, आप लोग को भी हम यही बता रहे हैं कि रोज से हम बोलते हैं कि 10 से 20 मिनट अगर कोई बाहर का लोग नहीं मिले तो घर वालों के सामने ही विदाउट स्टैमरिंग कोशिश कीजिए कि स्टैमरिंग नहीं हो। इसलिए कि प्रैक्टिकल, ये मेरा प्रैक्टिकल है अनुभव कि आपका बहुत दिन तक मान लीजिए स्टैमरिंग नहीं हुआ, 15 दिन 20 दिन तक आपका कोई स्टैमरिंग नहीं हुआ, आप ठीक से बोल रहे हैं धीरे धीरे, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ने लगेगा। इसलिए कि ये स्टैमरिंग दिमाग में जब बैठ जाता है कि मेरे पास स्टैमरिंग मेरा होगा, तो कॉन्फिडेंस आपका ऑटोमेटिक शक कर जाता है, गिर जाता है। 10-15 दिन अगर आपका स्टैमरिंग नहीं हुआ, आप आराम से बोल रहे हैं, धीरे धीरे सारा बात को बोल रहे हैं, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल धीरे उसी तेजी से बढ़ेगा। लेकिन अगर एक बार भी उस बीच में स्टैमरिंग हो गया, एक बार भी आपका आवाज चौक हो गया, तो आप देखिएगा कि अब जो भी मेहनत किए हैं 15 दिन में सब गिर जाता है। फिर आप ऐसा लगेगा कि पहले वाला जगह पर आ गए। ये सारा कॉम्प्लिकेशन जो है, ये सारा कॉम्प्लिकेशन को दूर करने के लिए हम ये सारा जो प्रोग्राम जो बनाए हैं, अडॉप्ट किए हैं, कि स्टैमरिंग क्योर पाउडर जो हम बनाते हैं, सुबह शाम गाय का घी में खाना, नियमित रूप से प्राणायाम करना, स्पेशल टाइप ऑफ बताते हैं, ब्रीथ होल्डिंग करना, सांस को रोकना, 10 लेना, 40 तक रोकना, 20 निकालना, फिर 10 लेना, 40, इससे आपका ये पूरा कॉम्प्लिकेशन सबसाइड हो जाता है। एक मेडिटेशन भी बताते हैं, उसमें एकदम आंख बंद करके आप जिसको पूजा करते हैं या आप जिसको मानते हैं, उसके चरण पर, फीट पर अपने ध्यान को लगाइए। तो ये सारा कॉम्प्लिकेशन से, ये सारा करने से क्या होता है, ये सारा करने से होता है कि आपका जो है कफ और वात का जो लेवल है वो आपका कम होता है, और जो स्टैमरिंग रिलेटेड जो कॉम्प्लिकेशन है वो सारा कॉम्प्लिकेशन कम होता है। ये कम होता है और धीरे धीरे एकदम व्यक्ति जो है एकदम फ्लुएंट बोलने लगता है। इसमें कोई स्पीच थेरेपी का जरूरत नहीं है, कोई प्रैक्टिस का आवश्यकता नहीं है। सिर्फ फियर को हटाने के लिए हम कहते हैं कि आंख में आंख मिलाकर धीरे धीरे बात कीजिए, 10-20 मिनट अपने लोगों के बीच में अपने विदाउट स्टैमरिंग बोलिए, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़े। तो मेन हम टॉपिक पे आते हैं कि कफ को जो है, अभी सर्दी का मौसम आ रहा है, इस सर्दी का मौसम में आप देखिएगा, आप नॉर्मल अपने पर देखिए कि स्टैमरर जो है, स्टैमरर कोई ऐसा नहीं कि कांस्टेंट है, कांस्टेंट प्रोसेस नहीं है। ऐसा नहीं है कि स्टैमरर का एक ही लेवल हमेशा रहता है, एक ही शब्द पर हमेशा अटकता है। ये कभी कभी स्टैमरर आप देखते हैं कि स्टैमरिंग काफी बढ़ गया, कभी कभी देखते हैं कि आप स्टैमरिंग एकदम घट गया, कभी कभी देखता है स्टैमरर कि एक हफ्ता के लिए हम ठीक बोल रहे हैं, कभी कभी देखता है कि एकदम पूरा स्टैमरिंग हो गया। तो ये स्टैमरिंग जो है वो तरह तरीका के वातावरण से भी डिपेंडेंट है, आपका मन के भीतर में क्या पोजीशन है उससे डिपेंडेंट है, और
ये कितना आदमी के बीच में बोल रहे हैं, क्या ये सारा चीज पर डिपेंडेंट होता है स्टैमरिंग। कफ वात का लेवल आपके दिमाग में क्या चल रहा है, कफ वात अगर बढ़ा हुआ है, अब दही केला खा के जाइए 5 दिन, उसके बाद आप देखिए एक शब्द आप नहीं बोलिएगा। स्टैमरर को बोलते हैं कि आप एसिड टेस्ट कीजिए, एसिड टेस्ट। दही केला और ठंडा पानी आप 1 हफ्ता तक खाइए, उसके बाद जाके बोलिए, एक शब्द नहीं आवाज आपका निकलेगा। काफी स्टैमरिंग जो लेवल है उससे काफी आपका बढ़ जाएगा। आप लाख प्रैक्टिस कीजिए, आप लाख बोलने का कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, धीरे धीरे बोलिए, लेकिन अगर आप कफ और वात का लेवल को मेंटेन नहीं कीजिएगा तो स्टैमरिंग आप ठीक नहीं कर पाइएगा। तो सर्दियों में इस पर और ध्यान देने की वो जरूरत है। आप अपना नियमित रूप से जो बोले हैं योगाभ्यास प्राणायाम कीजिए, और मेडिसिन को खाइए, जो ध्यान बोले हैं उस ध्यान को कीजिए, और खूब बोलिए, खूब बाहर में बोलिए, अपने घर के बीच में बोलिए, आंख में आंख डाल के बोलिए। करीब निश्चित रूप से हमें कहते हैं, बहुत दिन का प्रैक्टिस करने के बाद हम बोल रहे हैं कि धीरे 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 करके विदाउट प्रैक्टिस लाइफ लॉन्ग के लिए स्टैमरिंग आपका चला जाएगा। ओके, धन्यवाद।